किरण जी प्लीज अपना फोन उठाइए। लो बाबू, एक बार बात कर लो ना प्लीज। उठाइए ना। अगर ऐसे बाबू को बुलाओगे बाबू तो घर ही आ जाएगा ना। सबसे पहले आपको अवॉइड क्या करना है, लिरिक्स वाले रिंगटोन्स हैव टू बी अवॉइडेड। और उसके अलावा क्या, एसएमएस पे ये चिचोरापन आपको बंद कर देना है। इनकमिंग पे लोगों को अंधा कर देने वाला फ्लैश हैज टू बी अवॉइडेड। और क्या, अगर आपके पास एंड्रॉइड है, रिंगटोन आईफोन वाली नहीं बिल्कुल। और क्या, सटल होनी चाहिए, ज्यादा लाउड नहीं होनी चाहिए। और ऑफिस, लाइब्रेरी और साथ साथ कॉलेज में कीप इट साइलेंट।